वट्टा मारू ना ना कश ना करो बस ठीक ए बट्टा लग हां नहीं हुई तेरे नाल मैं तो 60 मर दूं बंदा वाला नहीं झली पे जाने करना था चल भीमा सत्रियां भाई मैं तेरा क्या कर यार कितना कम कर रहा भाई घोड़ी फेंकावा हैं सामान रखे रे सामान खड़े जान ये कह रहा हूं सुनना बढ़िया ना चला होगा ठोका ठोका चला ठोका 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 बैका जी ठीक है या वाला कितने से उधर को भजाऊं खड़ा रहे ना खड़ा रहो आगे ने भजा से साथ में है भाई ठीक है